हेलो, नमस्कार मित्रों, जय हिंद। तो मैं आप सभी के मध्य पुनः उपस्थित हूँ जयशंकर प्रसाद जी के सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य कामायनी के अगले सर्ग इड़ा को लेकर के। तो चलिए हम इसका काव्य पाठ आरंभ करते हैं, जो निम्न प्रकार है। लिखा है, किस गहन गुहा से अति अधीर झंझा प्रवाह सा निकला यह जीवन विक्षुब्ध महासमीर, ले सात विकल परमाणु पुंज नभ अनिल अनल छिद और नीर। भय भी सभी को भय देता, भय की उपासना मैं विलीन। प्राणी कर्ता को बांट रहा, जगती को करता अधिक दीन। निर्माण और प्रतिपद विनाश में दिखलाता अपनी क्षमता, संघर्ष कर रहा सा सबसे सबसे विराग सब पर ममता। अस्तित्व चिरंतन धन से कब यह पूछ पड़ा है विषम तीर, किस लक्ष्य भेद को शून्य चीर। तो चलिए आगे देखते हैं। लिखा है, देखे मैंने वे शैल श्रृंग जो अचल हिमानी से रंजित, उन्मुक्त उपेक्षा भरे तुंग अपने जड़ का रव के प्रतीक, वसुधा का कर अपमान भंग। अपनी समाधि में रहे सुखी बह जाती हैं नदियां अबोध, कुछ स्वेद बिंदु उसके लेकर वह स्तिमित नयनगत शोक क्रोध। स्थिर मुक्त प्रतिष्ठा में वैसी चाहता नहीं इस जीवन की, मैं तो अबाध गति मरुत सदृश हूँ चाह रहा अपने मन की। जो चूम चला जाता अगजल प्रतिपग में कंपन की तरंग, वह ज्वलनशील गतिमय पतंग। अपनी ज्वाला से कर प्रकाश जब छोड़ चला आया सुंदर प्रारंभिक जीवन का निवास। वन गुहा कुंज मरु अंचल में हूँ खोज रहा अपना विकास। पागल में किस पर सदैव रहा, क्या मैंने ममता ली न तोड़। किस पर उदारता से रीझा, किसने ना लगा दी कड़ी होड़। इस विजन प्रांत में बिलक रही मेरी पुकार उत्तर ना मिला। लूसा झुलसाता दौड़ रहा कब मुझसे कोई फूल खिला। मैं स्वप्न देखता हूँ उजड़ा कल्पन आलोक मैं कर निवास, देखा कब मैंने कुसुमहास। आगे देखेंगे। इस दुख में जीवन का प्रकाश नवनील लता की डालों में उलझा अपने सुख से हताश। कलियां जिनको मैं समझ रहा वे कांटे बिखरे आसपास। कितना भी हड़पत चला और पड़ रहा कहीं थक कर नितांत, उन्मुक्त शिखर हंसते मुझ पर रोता मैं निर्वासित अशांत। इस नियत नटी के अति भीषण अभिनय की छाया नाच रही, खोखली शून्यता में प्रतिपद असफलता अधिक कुलाच रही। पावस रजनी में जुगनूगण को दौड़ पकड़ता है निराश, उन ज्योति कणों का कर विनाश। जीवन निशीथ के अंधकार तू नील तुहिन जल निधि बनकर फैला है कितना वार पार। कितनी चेतनता की किरणें हैं डूब रही ये निर्विकार। कितना मादकतम निखिल भुवन भर रहा भूमि का मैं अभंग, तू मूर्तिमान हो छिप जाता प्रतिपल के परिवर्तन अनंग। ममता की क्षीण अरुण रेखा मिलती है तुझ में ज्योति कला, जैसे सुहागिनी की उर्मिल पलकों में कुमकुम चूर्ण भला। रे चिर निवास विश्राम प्राण के मोह जलद छाया उदार, माया रानी के केस बहार। अगली पंक्तियां देखते हैं मित्रों। जीवन निशीथ के अंधकार तू घूम रहा है अभिलाषा के नवजुलन घूम सा दुर्निवार, जिसमें अपूर्ण लालसा कसक चिंगारी सी उठती पुकार। यौवन मधुबन की कालिंदी बह रही चूम कर सब दिगंध, मन शिशु की क्रीड़ा नौकाएं बस दौड़ लगाती हैं आनंद। उहुकनी अपलक दृग के अंजन हंसती तुझ में सुंदर छलना, धूमिल रेखाओं से सजीव चंचल चित्रों की नवकलना। स्थिर प्रवास श्यामल पथ में छाई पिक प्राणों की पुकार, बन नील प्रतिध्वनि नभ पार। तो चलिए अगली पंक्तियों को देखते हैं। लिखा है, यह उजड़ा सूना नगर प्रांत जिसमें सुख दुख की परिभाषा विध्वस्त शिल्प सी हो नितांत। निज विकृत वक्र रेखाओं से प्राणी का भाग्य बनी अशांत। कितनी सुखमय स्मृतियाँ अपूर्ण रुचि बनकर मंडराती विकीर्ण। इन ढेरों में दुख भरी कुरुच दब रही अभी बन पत्र जीर्ण। आती दुलार को हिचकी सी सोने कोनों में कसक भरी, इस सूखे तर पर मनोव्रत आकाश बेल सी रही हरी। जीवन समाधि के खंडहर पर जो जल उठते दीपक अशांत, फिर बुझ जाते हुए स्वयं शांत। यो सोच रहे मन पड़े श्रांत, श्रद्धा का सुख साधन निवास सब छोड़ चले आए प्रशांत। पथ पथ में भटक अटकते हुए आए इस उजड़ नगर प्रांत, बहती सरस्वती वेग भरी निस्तब्ध हो रही निशा श्याम। नक्षत्र रखते निर्निमेष वसुधा पर वसुधा को वह गति विकल वाम। वित्रग्नि का वह जनाकीर्ण उपकूल आज कितना सूना, देवेश इंद्र की विजय कथा की स्मृति देती थी दुख दूना। वह पावन सारस्वत प्रदेश दुस्वप्न देखता बड़ा क्लांत फैला था चारों ओर ध्वंद। अगली पंक्तियां निम्न प्रकार हैं। जीवन का लेकर नव विचार
जब चला द्वंद्व था असुरों के प्राणों की पूजा का प्रचार। उस ओर आत्मविश्वास निरत सुरवर्ग कह रहा था पुकार, मैं स्वयं सतत आराध्य आत्ममंगल उपासना में विभोर। उल्लासशील मैं शक्ति केंद्र किसकी खोजूं, फिर शरण और आनंद उच्छलित शक्ति स्रोत जीवन विकास वैचित्र भरा। अपना नव नव निर्माण किए रखता यह विश्व सदैव हरा। प्राणों के सुख साधन में ही संलग्न असुर करते सुधार, नियमों में बनते दुर्निवार। था एक पूजता देहहीन, लिखा कि था एक पूजता देह दीन, दूसरा अपूर्ण अहंता में अपने को समझ रहा प्रवीण। दोनों का हट था दुर्निवार, दोनों ही थे विश्वासहीन। फिर क्यों ना तर्क को शस्त्रों से वे सिद्ध करें, क्यों हो ना युद्ध उनका संघर्ष चला अशांत, वे भाव रहें कब तक विरुद्ध। मुझ में ममत्व में आत्ममोह स्वतंत्रतामयी उच्च श्रृंखलता, हो प्रलय भीत तन रक्षा में पूजन करने की व्याकुलता। वह पूर्व द्वंद्व परिवर्तित हो मुझ में बना रहा अधिक दिन, सचमुच में हूँ श्रद्धा विहीन। मन तुम श्रद्धा को गए भूल, उस पूर्ण आत्मविश्वासमयी को उड़ा दिया समझ तूल। तुमने तो समझा असत विश्व जीवन धागे में रहा झूल। जो क्षण बीते सुख साधन में उनको ही वास्तव लिया मान, वासना तृप्ति ही स्वर्ग बनी यह उल्टी मत का व्यर्थ ज्ञान। तुम भूल गए पुरुषत्व मोह में कुछ सत्ता है नारी की, समरसता है संबंध बनी अधिकार और अधिकारी की। जब गूंजी यह वाणी तीखी कंपित करती अंबर अकूल, मन को जैसे चुभ गया सूल। यह कौन, अरे फिर वही काम जिसने इस भ्रम में है डाला, छीना जीवन का सुख विराम। प्रत्यक्ष लगा होने अतीत जिन घड़ियों का अवशेष नाम, वरदान आज उस गतयुग का कंपित करता है अंतरंग। अभिशाप ताप की ज्वाला से जल रहा आज मन और अंग। बोले मनु, क्या मैं भ्रांत साधना में ही अब तक लगा रहा, क्या तुमने श्रद्धा को पाने के लिए नहीं सा स्नेह कहा। पाया तो उसने भी मुझ दे दिया हृदय निज अमृत धाम, फिर क्यों न हुआ मैं पूर्ण काम। मन उसने तो कर दिया दान, वह हृदय प्रणय से पूर्ण सरल, जिसमें जीवन का भरा मान, जिसमें चेतनता ही केवल निज शांत प्रभा से ज्योतिमान। आगे देखते हैं मित्रों। पर तुमने तो पाया सदैव उसकी सुंदर जड़ देह मात्र, सौंदर्य जलद से भर लाए केवल तुम अपना गरल पात्र। तुम अति अबोध अपनी अपूर्णता को न स्वयं तुम समझ सके, पर जिसको पूरा करता उससे तुम अपने आप रुके। कुछ मेरा हो यह राग भाव संकुचित पूर्णता है अजान, मानस जल निधि का क्षुद्रयान। हाँ, अब तुम बनने को स्वतंत्र सब कलुष ढालकर औरों पर रखते हो अपना अलग दंड। दंडों का उद्गम तो सदैव शाश्वत रहता वह एक मंत्र, डाली के कंटक संग कुसुम खिलते मिलते भी हैं नवीन। आगे लिखा है, अपनी रुचि से तुम बिंधे हुए जिसको चाहे ले रहे बीन, तुमने तो प्राणमयी ज्वाला का प्रणय प्रकाश ना ग्रहण किया। हाँ, जलन वासना को जीवन भ्रम तुमसे पहला स्थान दिया। अब विकल्प परिवर्तन हो ऐसा जो नियत चक्र का बने यंत्र, हो साप भरा तब प्रजातंत्र। ये अभिनव मानव प्रजा सृष्टि द्वैता में लगी निरंतर ही वर्णों की करती रहे वृष्टि। अनजान समस्याएं गढ़ती रचती हो अपने ही विनष्ट, कोलाहल कलह अनंत चले एकता नष्ट हो बढ़े भेद। अभिलषित वस्तु तो दूर रहे, हाँ मिले अनिच्छेद सुखद। हृदयों का हो आवरण सदा अपने वक्ष स्थल की जड़ता, पहचान सकेंगे नहीं परस्पर चलें विश्व गिरता पड़ता। सब कुछ भी हो यदि पास भरा, पर दूर रहेगी सदा तुष्टि, दुख देगी यह संकुचित दृष्टि। अनवरत उठे कितनी उमंग चुंबित हूँ आंसू जलधर से, अभिलाषाओं के सैल संग जीवन पद। लिखा, जीवन नद हाहाकार भरा हो उठती पीड़ा की तरंग, लालसा भरे यौवन के दिन पतझड़ से सूख जाएं बीज। संदेह नए उत्पन्न रहें उनसे संतप्त सदा सभी, फैलेगा स्वजनों का विरोध बनकर तमवाली श्याम अमा। आगे लिखा मित्रों, दारिद्र दलित बिलखाती हो यह सस्य श्यामला प्रकृति रमा, दुख नीरद में बंद इन धनुष बदले नर कितने नए रंग। बन तृष्णा ज्वाला का पतंग वह प्रेम न रह पाए जाए पुनीत, अपने स्वार्थों से आवृत हो मंगल वह सच्चे सभी। सारी संस्कृति हो विरह भरी गाते ही बीते करुण गीत, आकांक्षा जल निधि की सीमा हो क्षितिज निराशा सदा रहो। तुम राग विराग करो सबसे अपने को कर सत्सा विभक्त, मस्तिष्क हृदय के हो विरुद्ध होने में हो सद्भाव नहीं। वह चलने को जब कहे कहीं, तब हृदय विकल चल जाएं कहीं। रोकर बीतें सब वर्तमान
क्षण सुंदर अपना हो अतीत, वेगों में झूले हार जीत, संकुचित असीम अमोघ शक्ति, जीवन को बाधा मैं पथ पर ले चले मेद में भरी भक्ति। यह कभी अपूर्ण अहंता में हो रागमयी सी महाशक्ति, व्यापकता नियत प्रेरणा बन अपनी सीमा में रहे बंद, सर्वज्ञ ज्ञान का क्षुद्र अंश विद्या बनकर कुछ रचे छंद, कर्तव्य सकल बनकर आए नस्वर छायासी, ललित कला नित्यता विभाजन हो पल पल में काल निरंतर चले ढला, तुम समझ न सको बुराई से शुभ इच्छा की है बड़ी शक्ति, हो विफल तर्क से भरे युक्ति, जीवन सारा बन जाए शुद्ध युद्ध, जीवन सारा बन जाए युद्ध, उस रक्त अग्नि की वर्षा में बह जाए सभी जो भाव शुद्ध, अपनी शंकाओं से व्याकुल तुम अपने ही होकर विरुद्ध, अपने को आवृत किए रहो दिखलाओ निज कृत्रिम स्वरूप, वसुधा के समतल पर उन्नत चलता फिरता हो दम्भ स्तूप। श्रद्धा इस संस्कृति की रहस्य व्यापक विशुद्ध विश्वासमयी, सब कुछ देकर नवनिधि अपनी तुमसे ही तो वह चली गई, हो वर्तमान से वंचित तुम अपने भविष्य में रहो रुद्ध, सारा प्रपंच ही हो अशुद्ध, तुम जरा मरण में चिर अशांत, जिसको अब तक समझे थे सब जीवन में परिवर्तन अनंत, अमृत वही अब भूलेगा तुम व्याकुल उसको कहो अंत, दुख में चिर चिंतन के प्रतीक श्रद्धा वंचक बनकर अधीर, मानव संसति ग्रह रश्मि रज्जु से भाग्य बांध पीटे लकीर, कल्याण भूमि यह लोक यही श्रद्धा रहस्य जाने न प्रजा, अत्याचारी मिथ्या मान इसे परलोक वंचना से भर जा, आशाओं में अपने निराश निज बुद्धि विभव से रहे भ्रांत, वह चलता रहे सदैव श्रांत। अब साप प्रतिध्वनि हुई लीन नवसागर के अंता स्थल में, जैसे छिप जाता महामीन, मृद मरुत लहर में फेनोपम तारागण झिलमिल हुए दीन, निस्तब्ध मौन था अखिल लोक चंद्रालस था वह विजन प्रांत, रजनी तमपुंजी भूत सदृश मनुश्वास ले रहे थे अशांत, वे सोच रहे थे आज वही मेरा आदर्श बन फिर आया, जिसने डाली थी जीवन पर पहले अपनी काली छाया, लिख दिया आज उसने भविष्य यातना चलेगी अंतहीन, अब तो अवशिष्ट उपाय भी न, करती सरस्वती मधुर नाद बहती थी श्यामल घाटी में निर्लिप्त भाव सी अप्रमाद, सब उपल उपेक्षित पड़े रहे जैसे वे निष्ठुर जड़ विषाद, वह थी प्रसन्नता की धारा जिसमें था केवल मधुर गान, थी कर्म निरंतरता प्रतीक चलता था स्वबस अनंत ज्ञान, हिम शीतल लहरों का रह रह कूलों से टकराते जाना, आलोक अरुण किरणों का उन पर अपनी छाया बिखराना, अद्भुतता निज निर्मित पद का वह पथिक चल रहा निर्विवाद, कहता जाता कुछ सुसंवाद, प्राची में फैला मधुर राग जिसके मंडल में एक कमल खिल उठा सुनहला भर पराग, जिसके परिमल से व्याकुल हो श्यामल कलरो सब उठे जाग, आलोक रश्मि से बुने ऊषा अंचल में आंदोलन अमंद, करता प्रभात का मधुर पवन सब ओर बितरने को मरंद, उस रम्य फलक पर नवल चित्र सी प्रकट हुई सुंदर बाला, वह नयन महोत्सव के प्रतीक अमलान नलिन की नवमाला, सुषमा का मंडल सुस्मित सा बिखराता संस्कृति पर सुराग, सोया जीवन का तम विराग। आगे लिखा है बिखरी अलकें त्यों तर्क जाल, कहा कि बिखरी अलकें ज्यों तर्क जाल, वह विश्व मुकुट सा उज्ज्वलतम शशिखंड सादृश सा स्पष्ट भाल, दो पदम पलाश चषक से दृग देते अनुराग विरोग ढाल, गुंजरित मधुप से मुकुल सादृश वह आनंद जिसमें भरा गान, वक्षस्थल पर एकत्र धैर्य संस्कृति के सब ज्ञान ज्ञान था, एक हाथ में कर्म कलश वसुधा जीवन रस सार ली, दूसरा विचार के नभ को था मधुर अभय अवलंब दिए, त्रिबली थी त्रिगुण तरंगमय आलोक वसन लिपटा अराल, चरणों में थी गति भरी ताल, नीरव थी प्राणों की पुकार, मूर्छित जीवन सर निस्तंग निहार, गिर रहा था अपार निस्तब्ध अलस बनकर सोई, चलती न रही चंचल वया, पीता मन मुकुलित कंज आप अपनी मधुबूने मधुर मौन, निस्वन दिंगत में रहे रुद्र सहसा बोले मनु अरे कौन, आलोकमयी स्मित चेतनता आई यह हेमवती छाया, तंद्रा के स्वप्न तिरोहित थे बिखरी केवल उजली माया, वह स्पर्श दुलार पुलक से भर बीते युग को उठता पुकार, पीछियाँ नाचती बार बार, प्रतिभा प्रसन्न मुख सहज खोल वह बोली मैं हूँ इड़ा, कहो तुम कौन यहाँ पर रहे डोल, नासिका नुकीली से पतले पुट फरक रहे कर स्मित अमोल, मन मेरा नाम सुनो बाले मैं विश्व पथिक सह रहा क्लेश, स्वागत पर देख रहे हो तुम यह उजड़ा सारस्वत प्रदेश, भौतिक हलचल से यह अंचल हो रहा देश ही था मेरा, इसमें अब तक हूँ पड़ी इस आशा से
आए दिन मेरा, मैं तो आया हूँ देवी, बता दो जीवन का क्या सहज मोल। भाव के हविष्य का द्वार खोल, इस विश्व कुहर में इंद्रजाल जिसने रचकर फैलाया है, ग्रह तारा विद्युत नखतमाल। सागर की भीषण तम तरंग सा खेल रहा वह महाकाल, तब क्या स्पष्ट था कि लघु लघु प्राणी को करने को सभी, उस निष्ठुर की रचना कठोर के बल विनाश की रही जीत। तब मूर्ख आज तक क्यों समझे हैं सृष्टि उसे जो ना समाई, उसकी अधिपति होगा कोई जिस तक दुख की ना पुकार गई। सुखनीड़ों को घेरे रहता अविरत विषाद का चक्रवाल, किसने यह पट है दिया डाल। शनि का सुदूर वह नील लोक, जिसकी छाया सा फैला है ऊपर नीचे यह गगन शोक। उसके भी भरे सुना जाता कोई प्रकाश का महाओक, वह एक किरण अपनी देकर मेरी सुतंता मैं सहाय। क्या बन सकता नियत जाल से मुक्तिदान का कर उपाय। कोई भी हो वह क्या बोले पागल बन नर निर्भर ना करे, अपनी दुर्बलता बल संभाल गंतव्य मार्ग पर पैर धरे। मत कर पसार निज पैरों चल, अपने ही जिसको रहे झोंक, उसको कब कोई रहे रोक। हाँ तुम ही हो अपने सहाय, जो बुद्धि कहे उनको न मान कर फिर उसकी नव शरण जाए। जितने विचार संस्कार रहे उनका न दूसरा है उपाय, यह प्रगति परम रमणीय अखिल ऐश्वर्य भरी शोधक विहीन, तुम उसका पटल खोलने में परिकर कसकर बन कर्म लें। सबका नियमन शासन करते बस बढ़ा चलो अपनी क्षमता। अगले का, तुम ही इसके निर्णायक हो कहीं विषमता या समता, तुम जड़ता को चैतन्य करो विज्ञान सहज साधन उपाय, यह अखिल लोक में रह जाए। हंस पड़ा गगन यह शून्य शोक, जिसके भीतर बसकर उजड़े कितने ही जीवन मरण शोक। कितने हृदयों में के मधुर मिलन, क्रंदन करते बन विरह कोक। ले लिया भार अपने सिर पर, मन ने यह अपना विषम आज। हंस पड़ी ऊषा प्राची नभ में, देखे नर अपना राजकाज। चल पड़ी देखने वह कौतुक चंचल, मलयाचल की बाल। लखलाली प्रकृति कपोलों में, गिरता तारा दलमत वाला। आगे लिखा, उन कमल कानन में होती मधुओं की नोक झोंक, पसदा विस्मृत थी सकल शोक। जीवन निशीत का अंधकार भग रहा क्षितिज के अंचल के मुख, आवृत्त कर तुमको निहार। तुम इड़े ऊषा सी आज यहाँ आई हो, बन कितनी उदार। कल रोका कर जाग पड़े मेरे ये मनोभाव सोए विहंग। हंसती प्रसन्नता चाव भरी, बनकर किरणों की सी तरंग। अवलंब छोड़कर औरों का जब बुद्धिवाद को अपनाया, मैं बढ़ा सहज तो स्वयं बुद्धि को मानो आज यहाँ पाया। मेरे विकल संकल्प बने जीवन हो कर्मों की पुकार, सुख साधन का हो खुला द्वार। तो नमस्कार मित्रों, इस प्रकार से आज हमने कामायनी महाकाव्य के इड़ा सर्ग को जाना और इसका काव्य पाठ किया। मिलते हैं आपसे अगले सर्ग को लेकर के। नमस्कार, जय।